तो दोस्तों हमारे पास अपने गैमो के पैलेट्स की भी बहुत वैरायटी अवेलेबल होती है। ये कुछ न्यू स्टॉक आया तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। वैसे तो गैमो के ऑलमोस्ट सारी पैलेट्स अपने पास अवेलेबल हैं, बट ये जी हैमर नए आ गए हैं, जी बफेलो जैसे होते हैं। प्रो मैच तो आपको पता ही है, गैमो हंटर तो आपको पता ही है। जो न्यू पैलेट आया है वो मैं आपको दिखाता हूँ। गैमो के काफ़ी भाइयों की रिक्वायरमेंट थी कि हॉलो पॉइंट लेके आओ। ये देखो दोस्तों, 500 की पैकिंग आई है और ये कहते हैं मैगजीन में भी फास्ट रीलोडिंग में ये चलेगा, क्योंकि इसकी शेप हॉलो पॉइंट और डैब्लो मिक्स शेप है। पर ये है गैमो हॉलो पॉइंट, आप देख भी सकते हैं लिखा हुआ है गैमो हॉलो पॉइंट। तो गैमो हॉलो पॉइंट 10x भी अपने पास अवेलेबल है, जो मैगजीन में भी चल जाएगा। तो किसी भी भाई ने बाय करना है आप व्हाट्सएप कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए।